तो हमारे भाई बहुत अच्छा बकरा लाया है हमारे लिए। बस ये ज़्यादा यूनिक दिख रहा है, वाइट आइज में है, शॉर्ट हाइट में। ये सोजत में मुस्लिम है। हाँ ये सोजत और हैदराबादी सही अंडू बकरा है। ठीक है, पीछे एक और देख रहे हैं वाइट आइज में। सो अगर मैं यहाँ पर बकरा रखेंगे हम लोग और उस दौरान बकरे को कुछ हो जाता है तो उस पर कैसा रहेगा, प्लीज़ थोड़ा बताएं। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कुछ होता है तो नेचुरल डेथ अगर कुछ होती है तो फिर बाकी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी। वैसे तो अलहमदिल्ला सारे वैक्सीनेटेड इंशाल्लाह कुछ होएगा, पर वो तो होगा नहीं, अल्लाह का नाम है। और कुछ होता तो यूनिट टेक हाँ। वेरीफाई करो।